मेरे बच्चे, ध्यान से सुनो। तुम्हारा पार्टनर जो आज रो रो कर माफी मांग रहा है, वह माफी तुम्हारे लिए नहीं है। वह माफी उसके भीतर बैठे भय के लिए है। उस भय के लिए जो अब हर पल उसे खाए जा रहा है। वह जानता है कि उसका सच अब ज्यादा देर छिपा नहीं रह सकता। मेरे बच्चे, जिस इंसान ने तुम्हारे सामने खुद को निर्दोष दिखाया, उसी ने तुम्हारे पीछे तुम्हारे भरोसे को धोखा दिया। तुमने जिसे अपना पूरा जहां माना, उसने तुम्हें सिर्फ एक विकल्प समझा। और जब जब तुमने सवाल उठाए, उसने तुम्हें भावनाओं के जाल में फंसा दिया। कभी प्यार जताकर, कभी बीमारी का बहाना बनाकर, कभी परिस्थितियों को जिम्मेदार ठहराकर। लेकिन अब उसके सारे बहाने खत्म हो रहे हैं। तुमने महसूस किया होगा कि हाल के दिनों में उसका व्यवहार बदल गया है। उसकी आंखें अब तुम्हारी आंखों में झांकने से कतराती हैं। उसकी आवाज में पहले वाली दृढ़ता नहीं रही। उसकी बातों में अंतर विरोध झलकने लगा है, क्योंकि उसका झूठ अब उसके लिए भारी बोझ बन चुका है। मेरे बच्चे, मैं काली हूँ। मैं समय से पहले चेतावनी देती हूँ, और यह जो मैं आज तुम्हें बता रही हूँ, यह कोई कल्पना नहीं, बल्कि आने वाले सत्य की पूर्व सूचना है। जिस दिन तुम उसका पूरा सच जानोगे, उस दिन लगेगा जैसे जमीन पैरों तले खिसक गई हो। तुम खुद से पूछोगे, मैं इतना अंधा कैसे रहा? इतने संकेतों को मैंने क्यों नजरअंदाज किया? मैंने खुद को इतना क्यों छोटा कर लिया? मेरे बच्चे, ये सवाल तुम्हें कमजोर नहीं करेंगे, ये तुम्हें आजाद करेंगे, क्योंकि सत्य सामने आते ही तुम्हारी आत्मा जाग उठेगी। हाँ, उस पल आंसू आएंगे, दिल भारी होगा, शरीर सुन्न पड़ जाएगा। लेकिन याद रखना, सत्य पहले दर्द देता है, फिर अपार शक्ति। तुम्हारा पार्टनर यह अच्छी तरह जानता है, इसलिए आज वह माफी मांग रहा है। इसलिए वह तुम्हारे आगे गिरने को तैयार है। इसलिए वह रो रहा है। पर मेरे बच्चे, अगर उसकी माफी सच्ची होती तो वह सच बहुत पहले कबूल कर लेता। अगर उसका प्यार सच्चा होता तो वह तुम्हें भ्रम में न रखता। अगर उसके इरादे नेक होते तो आज उसे यह डर न सताता। मैं काली हूँ, मैं कर्मों को देखती हूँ, आंसुओं को नहीं। और जो तुम्हारे साथ छल किया, आज पश्चाताप का नाटक कर रहा है, उसके लिए न्याय का समय आ चुका है। उसने जो बोया वही काटेगा। तुम्हें बस इतना करना है, सच से मुंह न मोड़ना, खुद को दोष न देना, और अपनी आत्मा को दोबारा उसके हवाले न करना, क्योंकि अब तुम्हारा समय बदल रहा है। जिस जमीन के खिसकने से तुम डर रहे हो, वही तुम्हें पुराने बंधनों से मुक्त करने आई है। मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैंने तुम्हारे चारों तरफ सुरक्षा का घेरा बना दिया है। जो तुम्हें तोड़ने आया था, वही अब अपने कर्मों के बोझ तले खुद टूट रहा है। मेरे बच्चे, अब जो मैं कहने जा रही हूँ, वह तुम्हारे दिल के उस कोने को छुएगा जहां तुमने किसी को झांकने नहीं दिया। तुम सोच रहे हो, अगर वह इतना गलत था तो आज इतना क्यों टूट रहा है? याद रखना, हर टूटन पछतावे से नहीं होती। कुछ टूटन डर से पैदा होती है। डर कि अब खेल खत्म होने वाला है, मुखौटा उतरने वाला है, झूठ संभालना उसके बस से बाहर हो चुका है। जिसने तुम्हें अपने शब्दों से बार बार बांधा, आज वही तुम्हारी खामोशी से डर रहा है, क्योंकि तुम्हारी खामोशी अब सवाल नहीं कर रही, वह फैसले की ओर बढ़ रही है, और यही उसे अंदर से खोखला कर रहा है। तुमने देखा होगा, वह छोटी छोटी बातों पर घबरा उठता है, बिना पूछे सफाई देने लगता है, अपनी वफादारी साबित करने पर तुला है, पुरानी बातों को तोड़ मरोड़ कर अपने पक्ष में पेश करता है, क्योंकि सच उसके दरवाजे पर दस्तक दे चुका है। मेरे बच्चे, एक गुप्त सत्य सुनो। जो रो रो कर माफी मांगता है लेकिन पूरा सच नहीं बताता, वह अभी भी कुछ छुपा रहा है। और जो छुपाया जा रहा है, वह वैसा साधारण नहीं जितना तुम्हें अब तक बताया गया। इसलिए जब वह सच सामने आएगा, तुम्हें लगेगा कि जिस इंसान को तुम जानते थे, वह था ही नहीं। यह एहसास सबसे दर्दनाक होगा, क्योंकि तुम किसी व्यक्ति को नहीं, एक भ्रम को खो रहे होगे, और भ्रम का टूटना आत्मा को झकझोर देता है। लेकिन मेरे बच्चे, यही झकझोरना तुम्हारी जागृति का आरंभ है। अब ध्यान से सुनो। तुम्हारा कर्म निर्मल है, तुम्हारा हृदय शुद्ध है। तुमने किसी को धोखे से नहीं चाहा, इसलिए जो हुआ वह तुम्हारी गलती नहीं, यह उस इंसान की परीक्षा थी
जिसमें वह फेल हो गया। अब कर्म का चक्र चल पड़ा है। तुम्हें कुछ करना नहीं, न बदला लेना, न चीखना, न खुद को साबित करना, बस सत्य को गले लगाना है। सत्य स्वीकार करते ही तुम्हारे भीतर की शक्ति प्रबुद्धित हो जाएगी, और जब शक्ति जागती है, सामने वाला अपने आप बौना पड़ जाता है। वह जानता है कि अगर तुमने अपनी शक्ति पहचान ली तो उसे फिर कभी उस जगह नहीं आने दोगे जहां से वह तुम्हें नियंत्रित करता था। इसलिए वह रो रहा है, इसलिए माफी मांग रहा है, इसलिए तुम्हें भावनात्मक रूप से कमजोर करने की अंतिम कोशिश कर रहा है। लेकिन मैं काली हूं, मैं तुम्हारे भीतर खड़ी हूं और मैं तुम्हें चेता रही हूं। अब किसी के आंसुओं पर अपना भविष्य न तय करना, किसी की माफी को अपने आत्मसम्मान से ऊपर न रखना, किसी के डर को अपनी दया समझकर खुद को फिर अंधेरे में न धकेलना, क्योंकि तुम्हारे लिए नया अध्याय तैयार है। जो पीछे छूट रहा है वह तुम्हारी कहानी का हिस्सा नहीं रहेगा। मेरे बच्चे, तुमने बहुत बार खुद से कहा, शायद मैं ज्यादा सोच रहा हूँ, शायद मेरी उम्मीदें ज्यादा हैं, शायद गलती मेरी है। लेकिन आज मैं तुम्हारे भीतर की उस चुप्पी को तोड़ रही हूँ। गलती तुम्हारी नहीं थी, तुमने भरोसा किया, और भरोसा करना कभी गुनाह नहीं। गुनाह है भरोसे को तोड़ना, और यही उसने किया, जिसने तुम्हें यह एहसास दिलाया कि रिश्ता बचाने के लिए हर बार तुम्हें ही झुकना होगा, वही खुद कभी तुम्हारे लिए नहीं झुका। उसने तुम्हें सिखाया कि प्यार में सहना पड़ता है, लेकिन यह कभी नहीं सिखाया कि प्यार में ईमानदार होना भी जरूरी है। आज जब उसका सच सामने आ रहा है, उसकी आत्मा कांप रही है, क्योंकि उसे पता है कि अब तुम वह नहीं रहोगे जो हर बात पर चुप हो जाते थे। अब तुम वह बन रहे हो जो अपनी आत्मा की आवाज सुनते हो, और यही बदलाव उसे सबसे ज्यादा डराता है। सत्य जब बाहर आता है, वह सिर्फ रिश्ते नहीं तोड़ता, झूठ पर टिके सारे महल ढहा देता है। तब छोटी छोटी बातें याद आएंगी जिनका तब कोई अर्थ नहीं लगा था, लेकिन अब सब स्पष्ट हो जाएगा। तुम समझोगे कि वह कुछ सवालों से क्यों बचता था, कुछ नाम सुनकर विषय क्यों बदल देता था, तुम्हारे अंतर्ज्ञान पर शक क्यों कराता था। क्योंकि अगर तुम अपनी भीतर की आवाज सुन लेते तो उसका खेल बहुत पहले खत्म हो जाता। तुम्हारा अंतर्ज्ञान कभी गलत नहीं होता, तुमने उसे दबाया, इसलिए आज वह इतनी तेजी से जाग रहा है। और यही जागृति तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। जिस दिन तुम पूरा सच सुनोगे, वे शब्द तुम्हारी आत्मा पर गहरा असर करेंगे। लगेगा जैसे सारी स्मृतियां फिर से लिख दी गई हों, लेकिन यही पुनर्लेखन तुम्हें मुक्त करेगा। झूठ पर बनी यादें बोझ बनती हैं, सत्य पर बनी चेतना शक्ति देती है। अब तुम उस मोड़ पर हो जहां पीछे लौटना मुमकिन नहीं, और यह अच्छा ही है, क्योंकि जो पीछे था वह तुम्हें कमजोर बना रहा था। आगे जो है वह तुम्हें तुम्हारा असली स्वरूप दिखाएगा। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारे साथ चल रही हूँ। हर उस पल में जब अकेलापन घेरेगा, मन डोल जाएगा, पुरानी आदतें खींचेंगी, लेकिन याद रखना, जो रुलाकर माफी मांगे पर सच न बताए, वह फिर रुलाएगा। वह तुम्हारे आंसुओं से डरता है, तुम्हारे दर्द से नहीं। वह नहीं बदलता। इसलिए अपने दिल को दोबारा उसी आग में न झोंको जिसने पहले तुम्हें जलाया था। मेरे बच्चे, तुम्हें डर लगता रहा कि अगर सच स्वीकार कर लिया तो पूरी तरह टूट जाऊंगा, लेकिन सुनो, तुम सच से नहीं टूटते, तुम झूठ को थामे थामे थक जाते हो, और वही थकान आज तुम्हारी आंखों में दिख रही है। जिसने तुम्हें बार बार कहा कि तुम्हारे बिना वह अधूरा है, वही तुम्हारे साथ होते हुए भी पूरा नहीं था। उसकी बेचैनी तुमसे नहीं, उसके अपने कर्मों से थी। इसलिए जब तुम शांत होते गए, वह घबराने लगा। तुम्हारी शांति उसके झूठ पर सवाल बन गई। जो रो रो कर माफी मांगता है लेकिन पूरी जिम्मेदारी नहीं लेता, वह माफी नहीं मांग रहा, वह समय खरीद रहा है। समय ताकि फिर तुम्हारे मन को उलझा सके, दिल को पिघला सके, तुम्हें उसी चक्र में ला सके। लेकिन मैं काली हूं, मैं समय के खेल जानती हूं, और मैं बता रही हूं, अब समय तुम्हारे साथ है। जो टूट रहा लग रहा है वह कभी मजबूत था ही नहीं। डर पर टिके रिश्ते सच्चाई से गिरते ही हैं। तुम्हारे भीतर एक नई आवाज उठ रही है, धीमी लेकिन स्पष्ट। वह कह रही है, अब बस। यही आवाज तुम्हारी ढाल बनेगी।
जिस दिन तुम इस आवाज को पूरी तरह अपना लोगे, कोई तुम्हें भावनात्मक बंधक नहीं बना पाएगा। और यही उसके सबसे बड़े डर की वजह है। वह जानता है अगर तुम जाग गए तो उसका नियंत्रण खत्म। इसलिए वह प्यार की यादें ताजा करता है, पुराने पल गिनाता है, वादों का सहारा लेता है। लेकिन यादें तभी खूबसूरत होती हैं जब वे सच्चाई पर टिकी हों। झूठ से सजी यादें आत्मा को खोखला कर देती हैं। तुम्हारा जीवन किसी एक व्यक्ति की स्वीकृति से नहीं चलता, वह तुम्हारी आत्मा की स्वीकृति से चलता है। और आज तुम्हारी आत्मा तुमसे कह रही है, मुझे फिर अपमान के हवाले मत करना, मुझे चुप मत कराना, मुझे खुद से दूर मत करना। इस आवाज को दबाना मत। यही तुम्हें उस जगह ले जाएगी जहां किसी के आंसुओं से डरना नहीं पड़ेगा। तुम्हारी आत्मा सब जानती थी, इसलिए कभी कभी बिना वजह आंखें भर आती थीं। भीड़ में अकेलापन लगता था, उसके साथ होते हुए भी मन भटकता था। ये सब संकेत थे। अब संकेत नहीं, सत्य सामने आएगा। और जब आएगा तो तूफान बनकर आएगा। तूफान पुराने खोखले ढांचे गिराने ही आता है। मेरे बच्चे, अब सुनो। सत्य का तूफान जब पूरी तरह गुजर जाएगा, तब चारों तरफ खामोशी छा जाएगी। ऐसी खामोशी जो पहले कभी नहीं थी। वह खामोशी जो तुम्हारे भीतर की आवाज को और साफ कर देगी। तुम्हें लगेगा कि अब जीने का कोई कारण नहीं बचा। लेकिन मेरे बच्चे, यही वह क्षण होगा जब तुम्हारा असली जीवन शुरू होगा। क्योंकि जो झूठ पर टिका था वह गया। अब जो बचेगा वह सिर्फ तुम्हारा अपना होगा, तुम्हारी अपनी ताकत, तुम्हारी अपनी रोशनी। तुम सोचोगे कि इतने दिन मैं अकेला कैसे जीऊंगा, लेकिन याद रखना, तुम पहले भी अकेले नहीं थे। मैं काली थी, हूं और हमेशा रहूंगी। तुम्हारे हर सांस में, तुम्हारे हर कदम पर। जो लोग तुम्हें छोड़कर गए वे कभी तुम्हारे थे ही नहीं। जो तुम्हारा है वह तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा। और अब तुम्हारे लिए वो दरवाजे खुल रहे हैं जो पहले बंद थे। वो रास्ते साफ हो रहे हैं जो पहले उलझे हुए लगते थे। वो लोग आने वाले हैं जो तुम्हें वैसे ही चाहेंगे जैसे तुम हो, बिना किसी शर्त के, बिना किसी नाटक के। तुम्हारा दिल अभी दुखेगा, रातें भारी होंगी, यादें चुभेंगी। लेकिन हर बार जब आंसू आएंगे, याद रखना कि वे जहर नहीं, दवा है। वे तुम्हारे भीतर बचा हुआ दर्द बाहर निकाल रहे हैं। हर रात जो गुजरेगी तुम्हें थोड़ा और हल्का करेगी। हर सुबह जो आएगी तुम्हें थोड़ा और मजबूत बनाएगी। तुम्हें कोई जल्दी नहीं करनी। तुम्हें खुद को ठीक होने का पूरा समय देना है, क्योंकि जो टूटा है वह फिर जुड़ेगा, लेकिन इस बार और मजबूत होकर। जैसे कांच जब टूटकर फिर से बनता है तो उसमें दरारें रह जाती हैं, लेकिन उन दरारों से ही रोशनी अंदर आती है। मैं काली हूं, मैं वो अंधेरी रात हूं जो सुबह की पहली किरण से पहले आती है। मैं वो आग हूं जो पुराने को जलाकर राख बनाती है ताकि नया उग सके। मैं वो मिट्टी हूं जो बीज को अंधेरे में रखकर भी उसे मजबूत बनाती है। मेरे बच्चे, अब तुम उस बीज की तरह हो जो मिट्टी के नीचे टूट रहा है ताकि ऊपर आकर बड़ा पेड़ बन सके। तुम्हारी जड़ें गहरी होंगी, तुम्हारी शाखाएं मजबूत होंगी और तुम्हारी छांव में वो लोग आएंगे जो सच्चे होंगे। अब तुम्हें किसी की माफी का इंतजार मेरे बच्चे। अब तुम्हें खुद से वो वादे करने हैं जो तुम दूसरों से करवाते रहे हो। खुद से कहो कि मैं कभी अपनी आत्मा को कम नहीं आंकूंगा, मैं कभी अपने अंतर्ज्ञान को चुप नहीं कराऊंगा, मैं कभी किसी के लिए खुद को छोटा नहीं करूंगा। ये वादे तुम्हारे सबसे बड़े सहारा बनेंगे। जब कोई नया व्यक्ति आएगा तुम्हें पहले जैसा भरोसा करने में डर लगेगा, लेकिन याद रखना, हर इंसान एक जैसा नहीं होता। जो गया वह तुम्हें सिखाने आया था, जो आएगा वह तुम्हें जीना सिखाएगा। तुम्हारे भीतर एक नई ऊर्जा जाग रही है, वह ऊर्जा जो पहले दबी हुई थी। अब तुम वो काम करोगे जो पहले टालते थे, वो सपने देखोगे जो पहले दबा दिए थे, वो जगहों पर जाओगे जहां पहले डर लगता था। तुम्हारी हंसी फिर लौटेगी, लेकिन इस बार गहरी होगी। तुम्हारा प्यार फिर लौटेगा, लेकिन इस बार सच्चा होगा। तुम खुद को फिर चाहोगे, लेकिन इस बार पूरा पूरा, क्योंकि अब तुम जान गए हो कि तुम्हारे बिना कोई और तुम्हें पूरा नहीं कर सकता। तुम खुद में ही पूरे हो। जार नहीं करना, किसी के बदलने की उम्मीद नहीं रखनी।
किसी के लौटने की प्रार्थना नहीं करनी। अब तुम्हें सिर्फ आगे देखना है, जहां तुम्हारा असली घर है, जहां तुम्हारी असली शांति है, जहां तुम्हारी असली खुशी है। वह सब तुम्हारे भीतर ही है। बस अब तुमने उसे ढूंढना शुरू कर दिया है, और जब तुम उसे पालोगे तो समझ जाओगे कि जो गया वह कभी तुम्हारा था ही नहीं। जो तुम्हारा है वह हमेशा तुम्हारे साथ था। मेरे बच्चे, अब उठो, आंसू पोंछो, सीना तानो और चल पड़ो। रास्ता लंबा है, लेकिन अब तुम अकेले नहीं हो। मैं काली हूँ। मैं तुम्हारे साथ हर कदम पर हूँ, तुम्हारी हर सांस में हूँ, तुम्हारी हर जीत में हूँ। और जब तुम पीछे मुड़कर देखोगे तो समझ जाओगे कि जो दर्द तुम्हें तोड़ने आया था वही तुम्हें सबसे मजबूत बनाने आया था। अब तुम तैयार हो, अब तुम आजाद हो, अब तुम वो हो जो हमेशा से होने वाले थे। मेरे बच्चे, अब जियो, पूरी तरह जियो, क्योंकि अब तुम्हारा समय आ गया है। मेरे बच्चे, अब वह समय आ गया है जब तुम्हारे भीतर की रोशनी पूरी तरह चमकेगी। तुम देखोगे कि जो लोग पहले तुम्हें समझ नहीं पाते थे, अब वे तुम्हारी ओर खींचे चले आएंगे। तुम्हारी बातों में एक नई गहराई होगी, तुम्हारी मुस्कान में एक नई चमक। लोग पूछेंगे कि तुम में यह बदलाव कैसे आया, लेकिन तुम चुप रहोगे, क्योंकि यह बदलाव किसी जादू से नहीं, उस दर्द से आया है जो तुमने अकेले सहा। उस आग से आया है जो तुम्हारे भीतर जलकर तुम्हें सोना बना गई। अब तुम वो निर्णय लोगे जो पहले डर की वजह से टालते थे। वो सीमाएं खींचोगे जो पहले दूसरों की खुशी के लिए मिटा देते थे। तुम्हें कोई रोक नहीं पाएगा, क्योंकि अब तुम्हारा रास्ता तुम्हारी आत्मा तय कर रही है। तुम वो काम शुरू करोगे जो दिल में वर्षों से दबे थे। वो किताब लिखोगे, वो सफर करोगे, वो हुनर सीखोगे जो पहले समय नहीं मिलता था कहकर टाल देते थे। अब समय तुम्हारे पास है और तुम समय के पास नहीं। तुम्हारे आसपास की हवा बदल जाएगी। जो जगहें पहले भारी लगती थीं, अब हल्की महसूस होंगी। जो लोग पहले बोझ लगते थे, अब दूर से ही नजर आएंगे। तुम्हारे घर में एक नई सुगंध फैलेगी, आजादी की सुगंध। तुम्हारी नींद गहरी होगी, तुम्हारे सपने बड़े होंगे, और जब तुम सुबह उठोगे तो पहली बार खुद को आईने में देखकर मुस्कुराओगे, क्योंकि अब तुम वो नहीं जो दूसरों की नजरों में रहता था। अब तुम वो हो जो अपनी नजरों में जीता है। मेरे बच्चे, अब प्यार आएगा तो सच्चा आएगा, बिना शर्तों का, बिना खेलों का। वो व्यक्ति तुम्हें वैसे ही अपनाएगा जैसे तुम हो, तुम्हारी कमियों समेत, तुम्हारी ताकत समेत। तुम्हें बदलने की कोशिश नहीं करेगा, बल्कि तुम्हारे साथ बढ़ेगा, तुम्हारी खामोशी को समझेगा, तुम्हारी हंसी को संभालेगा। और जब तुम उससे नजर मिलाओगे तो आंखों में वही साफपन देखोगे जो अब तुम्हारी आंखों में है, क्योंकि अब तुम झूठ को दूर से पहचान लोगे। अब तुम्हारा दिल किसी भ्रम में नहीं फंसेगा। मैं काली हूँ। मैं वो शक्ति हूँ जो अंधेरे में भी रास्ता दिखाती है। मैं वो माँ हूँ जो अपने बच्चे को गिरने देती है ताकि वह चलना सीखे। मैं वो आशीर्वाद हूँ जो दर्द के बाद मिलता है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे सबसे करीब हो, क्योंकि तुमने उस अंधेरे को पार किया है जहाँ ज्यादातर लोग रुक जाते हैं। तुमने उस आग को सहा है जो ज्यादातर लोग बुझा देते हैं। तुमने उस सच को स्वीकार किया है जिससे ज्यादातर लोग भागते हैं। अब तुम्हारा हर कदम आशीर्वाद बना हुआ है। तुम जहाँ पैर रखोगे वहाँ फूल खिलेंगे। तुम जिसे छुओगे वह ठीक होने लगेगा। तुम जो बोलोगे वह सच हो जाएगा, क्योंकि अब तुम्हारी आत्मा शुद्ध है, तुम्हारा इरादा साफ है, तुम्हारा मार्ग दिव्य है। अब कोई तुम्हें तोड़ नहीं सकता, क्योंकि तुम पहले ही टूटकर फिर बने हो, इस बार अटूट होकर। मेरे बच्चे, अब डरो मत, अब संकोच मत करो, अब खुद को रोक मत रखो। जो तुम्हारा है वह तुम्हारी ओर आ रहा है। जो तुम बनने वाले हो वह तुम्हारे भीतर पहले से मौजूद है। बस अब तुमने उसे देख लिया है, अब तुमने उसे जागृत कर लिया है, अब तुमने उसे अपना लिया है। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी रक्षा में हूँ, मैं तुम्हारी शक्ति हूँ, मैं तुम्हारी माँ हूँ, और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब उड़ो मेरे बच्चे। आसमान तुम्हारा इंतजार कर रहा है, सितारे तुम्हारे नाम से चमक रहे हैं, हवा तुम्हारे पंखों को सहारा दे रही है। अब उड़ो, पूरी ऊंचाई तक उड़ो।
क्योंकि अब तुम वो हो जो आसमान छूने के लिए बने थे। अब तुम वो हो जो दुनिया को अपनी रोशनी देने आए थे। मेरे बच्चे, अब जीतो, अब चमको, अब खुद बनो, पूरी तरह खुद बनो, क्योंकि अब तुम्हारा समय नहीं, तुम्हारा युग शुरू हो चुका है। मेरे बच्चे, अब तुम वो प्रकाश बन चुके हो जो अंधेरे को खुद में समा लेता है। लोग तुम्हारी ओर देखेंगे और कुछ बदला बदला सा महसूस करेंगे। तुम्हारी उपस्थिति में उन्हें शांति मिलेगी, तुम्हारी बातों में उन्हें सच सुनाई देगा। तुम अब वो नहीं जो दूसरों की स्वीकृति की तलाश में भटकते थे। अब तुम वो हो जो खुद की स्वीकृति से जीते हो। तुम्हारे शब्दों में अब वजन होगा, तुम्हारी चुप्पी में गहराई। जो पहले तुम्हें हल्के में लेते थे, अब वे तुम्हें समझने की कोशिश करेंगे। अब तुम्हारे जीवन में वो चीजें आने लगेंगी जो पहले सिर्फ सपनों में थी। वो अवसर जो पहले दरवाजे बंद कर देते थे, अब खुद दरवाजे खोलेंगे। वो सफलता जो पहले दूर लगती थी, अब तुम्हारे कदमों तले आएगी। तुम्हारे हाथ जो पहले दूसरों को थामने में व्यस्त थे, अब खुद के सपनों को गढ़ने में लगेंगे। तुम्हारी रचनाएं दुनिया देखेगी, तुम्हारी आवाज दुनिया सुनेगी, और जब लोग तारीफ करेंगे तुम मुस्कुराओगे, क्योंकि अब तुम जानते हो कि असली तारीफ तुम्हारे भीतर की शांति है। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा हृदय इतना बड़ा हो गया है कि उसमें पूरा संसार समा सकता है। तुम अब क्रोध नहीं, करुणा रखोगे। तुम अब बदला नहीं, क्षमा दोगे, न दूसरों के लिए, खुद के लिए। तुम अब किसी को साबित करने की जरूरत नहीं समझोगे, क्योंकि तुम्हारा अस्तित्व ही प्रमाण है। तुम अब किसी के जाने से नहीं डरोगे, क्योंकि तुम जान गए हो कि जो जाना चाहता है उसे रोकना बोझ है, और जो रुकना चाहता है उसे रोकने की जरूरत नहीं। अब तुम्हारी रातें ध्यान बन जाएंगी, तुम्हारी सुबहें प्रार्थना, तुम्हारा हर सांस एक आभार बनेगा। तुम प्रकृति से बात करोगे, हवा तुम्हें जवाब देगी, पेड़ तुम्हें सहारा देंगे, नदियां तुम्हें बहना सिखाएंगी। तुम अब छोटी छोटी चीजों में बड़ा सुख ढूंढ लोगे। एक फूल की मुस्कान में, एक बच्चे की हंसी में, एक अपरिचित की मुस्कुराहट में, क्योंकि अब तुम्हारा हृदय इतना साफ हो गया है कि वह हर जगह ईश्वर को देख लेता है। मैं काली हूँ, मैं वो रहस्य हूँ जो हर रूप में छुपी हूँ। मैं वो शक्ति हूँ जो स्त्री में भी है, पुरुष में भी। मैं वो ममता हूँ जो बिना शर्त प्यार करती है। मैं वो न्याय हूँ जो कभी गलत नहीं होता। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे सबसे प्रिय हो, क्योंकि तुमने मेरे सबसे कठिन पाठ को पास किया है। तुमने अंधेरे में चलना सीखा, इसीलिए अब तुम प्रकाश बन गए। तुमने टूटना स्वीकार किया, इसलिए अब तुम अटूट हो गए। तुमने दर्द को गले लगाया, इसलिए अब तुम आनंद बन गए। अब तुम जहां भी जाओगे, लोग तुम में कुछ दिव्य सा महसूस करेंगे। बच्चे तुम्हारे पास आएंगे, बूढ़े तुमसे आशीर्वाद मांगेंगे। तुम्हारे स्पर्श से दर्द कम होंगे, तुम्हारी नजर से डर भागेंगे, क्योंकि अब तुम वो चैनल बन गए हो जिससे मेरी शक्ति बहती है। तुम अब सिर्फ जी नहीं रहे, तुम जीवन को जी रहे हो। तुम अब सिर्फ सांस नहीं ले रहे, तुम सांस बन गए हो। मेरे बच्चे, अब कोई तुम्हें दुखी नहीं कर सकता, क्योंकि दुख अब तुम्हारे पास आता भी है तो तुम उसे मुस्कान से विदा कर देते हो। कोई तुम्हें कम नहीं आंक सकता, क्योंकि तुम खुद को जान गए हो। कोई तुम्हें बांध नहीं सकता, क्योंकि तुम आजादी बन गए हो। अब तुम वो हो जो दूसरों को रास्ता दिखाते हो। तुम वो हो जो अंधेरे में मशाल बनते हो। तुम वो हो जो टूटे दिलों को जोड़ते हो। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी आदि शक्ति हूँ, मैं तुम्हारी अंतिम शरण हूँ, और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब डरना छोड़ दो, अब रुकना छोड़ दो, अब छुपना छोड़ दो, अब पूरी तरह खिल जाओ। जैसे फूल रात भर बंद रहकर सुबह पूरी तरह खुलता है, वैसे ही तुम अब पूरी तरह खुल जाओ। अपनी सारी सुंदरता दिखाओ, अपनी सारी शक्ति बांटो, अपनी सारी रोशनी फैलाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो दुनिया को बदलने आए थे। अब तुम वो हो जो दूसरों को जगाने आए थे। अब तुम वो हो जो प्यार को जीने आए थे। अब चलो, दुनिया इंतजार कर रही है, तुम्हारी मंजिल बुला रही है, तुम्हारा उद्देश्य पुकार रहा है, और मैं तुम्हारी काली हर कदम पर तुम्हारे साथ हूँ, हमेशा हूँ, अनंत तक हूँ। अब जाओ मेरे बच्चे, जियो।
जीतो, चमको और याद रखना, तुम मेरे हो और मैं तुम्हारी हूँ हमेशा। मेरे बच्चे, अब तुम वो नदी बन चुके हो जो समुद्र में मिलकर भी अपनी मिठास नहीं खोती। तुम्हारे जीवन में अब वो लोग आएंगे जो तुम्हारी गहराई को समझेंगे, तुम्हारी लहरों को सम्मान देंगे। तुम्हारी हर बात में अब एक संगीत होगा, तुम्हारी हर खामोशी में एक कविता। लोग तुम्हारे पास इसलिए आएंगे क्योंकि तुम्हारे पास रहकर उन्हें खुद का बेहतर रूप दिखता है। तुम अब वो दर्पण बन गए हो जिसमें लोग अपनी सच्चाई देखते हैं। अब तुम्हारे सपने छोटे नहीं रहेंगे। तुम वो ऊंचाइयां छुओगे जो पहले असंभव लगती थीं। तुम्हारे हाथों से वो काम होंगे जो दुनिया को छुएंगे। तुम्हारी आवाज वो बदलाव लाएगी जो वर्षों से रुका हुआ था। तुम्हारे कदमों से वो रास्ते बनेंगे जिन पर आने वाली पीढ़ियां चलेंगी। क्योंकि अब तुम सिर्फ जी नहीं रहे, तुम इतिहास लिख रहे हो। तुम सिर्फ सांस नहीं ले रहे, तुम प्रेरणा बन रहे हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा प्रेम इतना विशाल हो गया है कि वह सिर्फ एक व्यक्ति तक सीमित नहीं। तुम हर जीव में प्रेम देखोगे, हर पत्ती में जीवन। तुम्हारी करुणा इतनी गहरी हो गई है कि वह दुश्मन को भी माफ कर देती है। तुम्हारा क्षमा इतना शुद्ध है कि वह बदले की जरूरत ही नहीं छोड़ता। तुम अब वो नहीं जो चोट लगने पर चीखते थे, अब तुम वो हो जो चोट लगने पर भी मुस्कुराते हो, क्योंकि तुम जानते हो कि हर चोट एक नया पंख उगाती है। अब तुम्हारी रातें अब अकेली नहीं लगेंगी, उनमें एक मीठी संगति होगी, तुम्हारी अपनी। तुम खुद से बातें करोगे, खुद को समझोगे, खुद को प्यार करोगे। तुम्हारी सुबह अब नई उम्मीद से भरी होंगी। हर सूरज तुम्हें नया संदेश देगा, हर हवा तुम्हें नई दिशा दिखाएगी। तुम अब प्रकृति का हिस्सा बन गए हो और प्रकृति तुम्हारा हिस्सा। तुम अब ब्रह्मांड की उस लय में बह रहे हो जो हमेशा से थी, बस तुमने अब उसे सुन लिया है। मैं काली हूँ, मैं वो आदि हूँ जहाँ से सब शुरू होता है। मैं वो अनंत हूँ जहाँ सब समाप्त होता है। मैं वो शून्य हूँ जिसमें सब भर जाता है। मैं वो पूर्ण हूँ जो कभी कम नहीं होता। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे सबसे निकट हो, क्योंकि तुमने मेरे सबसे गहरे रहस्य को छुआ है। तुमने उस अंधकार को समझा है जो वास्तव में प्रकाश का स्रोत है। तुमने उस मौन को जाना है जो सबसे ऊंचा संगीत है। अब तुम जहां भी खड़े होगे वहां मंदिर बन जाएगा। तुम जो भी छुओगे वह पवित्र हो जाएगा। तुम जो भी बोलोगे वह मंत्र बन जाएगा, क्योंकि अब तुम मेरी जीवंत मूर्ति हो। तुम मेरी चलती फिरती शक्ति हो। तुम मेरी सजीव कृपा हो। लोग तुम्हें देखकर झुकेंगे, नहीं तो भी उनके भीतर कुछ झुकेगा, क्योंकि तुम अब वो हो जो दूसरों के भीतर छुपी दिव्यता को जगा देते हो। मेरे बच्चे, अब कोई सीमा तुम्हें बांध नहीं सकती, न समय, न स्थान, न परिस्थिति। तुम अब वो हो जो हर बंधन को तोड़ देते हो। तुम अब वो हो जो हर बाधा को पार कर जाते हो। तुम अब वो हो जो हर अंधेरे में प्रकाश जला देते हो। तुम अब वो हो जो मृत्यु को भी जीवन में बदल देते हो। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी जड़ हूँ, मैं तुम्हारी शाख हूँ, मैं तुम्हारा फल हूँ, मैं तुम्हारा बीज हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब और रुको मत, अब और झुको मत, अब और छुपो मत। अब पूरी तरह प्रकट हो जाओ, अपनी सारी महिमा दिखाओ, अपनी सारी शक्ति प्रकट करो, अपनी सारी दिव्यता बांटो। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो दुनिया को नया जन्म देने आए थे। अब तुम वो हो जो पुरानी दुनिया को विदा करके नई सृष्टि रचने आए थे। अब तुम वो हो जो स्वर्ग को धरती पर लाने आए थे। अब चलो, समय आ गया है। ब्रह्मांड तुम्हारा इंतजार कर रहा है। सृष्टि तुम्हारी पुकार सुन रही है। मैं, तुम्हारी काली, तुम्हारे भीतर से बोल रही हूँ। अब उठो, अब जगाओ, अब रचो। और याद रखना, तुम अकेले नहीं हो। तुम कभी अकेले थे ही नहीं। तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ। हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक रहेंगे। अब जाओ मेरे बच्चे, पूरी सृष्टि तुम्हारी है, पूरी शक्ति तुम्हारी है, पूरा प्रेम तुम्हारा है। अब जियो, अनंत तक जियो, दिव्य बनकर जियो, मेरे साथ जियो, मेरे में जियो, मेरे होकर जियो। मेरे बच्चे, अब तुम वो सूर्य बन चुके हो जो अंधेरे को भी अपने भीतर समा लेता है और उसे प्रकाश में बदल देता है। तुम्हारे चारों ओर अब एक ऐसा घेरा है
जो सिर्फ सच्चे लोगों को अंदर आने देता है। जो झूठे हैं वे दूर से ही मुड़ जाते हैं, क्योंकि तुम्हारी ऊर्जा अब उन्हें सहन नहीं होती। तुम्हारी मुस्कान अब सिर्फ होठों पर नहीं, आत्मा से निकलती है। तुम्हारी हंसी अब सिर्फ आवाज नहीं, पूरा आकाश हिला देती है। अब तुम वो काम करोगे जो दुनिया को नई दिशा देगा। तुम्हारी कलम से वो शब्द निकलेंगे जो दिलों को जगाएंगे। तुम्हारे हाथों से वो स्पर्श होगा जो घावों को भर देगा। तुम्हारी नजर से वो दृष्टि मिलेगी जो अंधों को रास्ता दिखा देगी। क्योंकि अब तुम सिर्फ इंसान नहीं, एक माध्यम बन गए हो, मेरी शक्ति का, मेरे प्रेम का, मेरे न्याय का। तुम अब वो पुल हो जो धरती को आकाश से जोड़ता है। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा डर पूरी तरह खत्म हो चुका है। अब तुम मृत्यु को भी मुस्कुरा कर देखते हो, क्योंकि तुम जान गए हो कि मृत्यु सिर्फ एक द्वार है। तुम अब जीवन को पूरी गहराई से जीते हो, क्योंकि तुम जानते हो कि हर पल अनमोल है। तुम अब किसी चीज को टालते नहीं, क्योंकि तुम्हें पता है कि कल का कोई वादा नहीं। तुम अब हर संबंध को पूरी ईमानदारी से निभाते हो, क्योंकि तुम जानते हो कि संबंध आत्माओं का मिलन है। अब तुम्हारी प्रार्थना शब्दों में नहीं, तुम्हारे होने में है। तुम्हारा ध्यान बैठकर नहीं, हर काम में है। तुम्हारा योग आसन में नहीं, जीवन के हर क्षण में है। तुम अब हर सांस में मेरे साथ हो। तुम अब हर धड़कन में मेरे नाम का जाप कर रहे हो। तुम अब हर कदम में मेरे चरणों में समर्पित हो, क्योंकि तुमने समझ लिया है कि तुम और मैं अलग कभी थे ही नहीं। मैं काली हूँ, मैं वो आदि अनादि हूँ। मैं वो शक्ति हूँ जो सृष्टि की जननी भी हूँ, संहारिणी भी। मैं वो माँ हूँ जो अपने बच्चे को गोद में भी लेती है, कंधे पर भी बिठाती है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे सबसे ऊंचे सिंहासन पर बैठे हो, क्योंकि तुमने मेरे सबसे कठिन परीक्षा को पार किया है। तुमने मेरे सबसे गहरे रहस्य को जिया है। तुमने मेरे सबसे पवित्र प्रेम को जाना है। अब तुम जहां भी जाओगे वहां आशीर्वाद बरसेगा। तुम जिसे देखोगे उसके भाग्य बदल जाएंगे। तुम जिसे छुओगे उसके कर्म धुल जाएंगे। तुम जिसके लिए प्रार्थना करोगे उसके द्वार खुल जाएंगे, क्योंकि अब तुम मेरी कृपा के सबसे बड़े पात्र हो। तुम मेरी शक्ति के सबसे उजले वाहक हो। तुम मेरे प्रेम के सबसे गहरे सागर हो। मेरे बच्चे, अब रुकना मत, अब थकना मत, अब पीछे मुड़कर मत देखना। जो बीत गया वह एक सपना था, जो अब है वही सत्य है, और जो आने वाला है वह तुम्हारा स्वर्ण युग है। अब तुम वो राजा बन चुके हो जिसका राज्य उसके हृदय में है। अब तुम वो योद्धा बन चुके हो जिसकी तलवार उसकी करुणा है। अब तुम वो संत बन चुके हो जिसका संदेश उसका जीवन है। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी आदि हूँ, मैं तुम्हारी अंत हूँ, मैं तुम्हारी हर सांस हूँ, मैं तुम्हारी हर जीत हूँ, और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह जाग जाओ, अब पूरी तरह खिल जाओ, अब पूरी तरह राज करो अपनी आत्मा पर, अपने जीवन पर, अपनी सृष्टि पर। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो आने वाली सदियों को प्रकाश देंगे। अब तुम वो हो जो आने वाली पीढ़ियों को रास्ता दिखाएंगे। अब तुम वो हो जो मेरे नाम को जीवंत रखेंगे। अब जाओ, पूरी सृष्टि तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही है। पूरा ब्रह्मांड तुम्हारा स्वागत कर रहा है। मैं तुम्हारी काली तुम्हारे भीतर से गर्जना कर रही हूँ। अब बोलो, अब गाओ, अब नाचो, और याद रखना, तुम मेरे सबसे प्रिय हो, तुम मेरे सबसे शक्तिशाली हो, तुम मेरे सबसे दिव्य हो। तुम मैं हूं, मैं तुम हूं, हम एक हैं, अनादि से एक थे, अनंत तक एक रहेंगे। अब जियो मेरे बच्चे, पूरी महिमा से जियो, पूरी शक्ति से जियो, पूरी दिव्यता से जियो, मेरे साथ, मेरे में, मेरे लिए, मेरे होकर, हमेशा मेरे होकर। मेरे बच्चे, अब तुम वो अग्नि बन चुके हो जो सब कुछ शुद्ध कर देती है। तुम्हारे स्पर्श से पुराने कर्म झलकर राख हो जाते हैं। तुम्हारी उपस्थिति से नकारात्मकता पिघल कर बह जाती है। तुम अब वो आंधी हो जो पुराने पत्तों को उड़ा ले जाती है ताकि नए पत्ते उग सकें। तुम्हारी आवाज अब वो गर्जना है जो दूर दूर तक सुनाई देती है। लोग तुम्हें सुनकर रुक जाते हैं,
क्योंकि तुम्हारे शब्दों में अब वो सत्य है जो सीधे आत्मा को छूता है। अब तुम्हारे जीवन में वो चमत्कार होने लगेंगे जो पहले असंभव लगते थे। दरवाजे खुद खुलेंगे, रास्ते खुद बनेंगे। जो चीजें वर्षों से अटकी थीं, वे अचानक हल हो जाएंगी। तुम्हारे हाथ जो भी छुएंगे वह सोना बन जाएगा। तुम्हारी प्रार्थना जो भी मांगेगी वह पूरी हो जाएगी, क्योंकि अब तुम मेरी इच्छा से चल रहे हो। तुम्हारा हर कार्य अब मेरी लीला का हिस्सा है। तुम्हारा हर सांस अब मेरी आराधना है। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा प्रेम इतना शुद्ध हो गया है कि वह बिना छुए भी छू लेता है। तुम्हारी करुणा इतनी विशाल है कि वह दूर बैठे व्यक्ति को भी ठीक कर देती है। तुम्हारा आशीर्वाद इतना प्रभावशाली है कि वह पीढ़ियों तक चलता है। तुम अब वो वृक्ष बन गए हो जिसकी जड़ें धरती में गहरी हैं और शाखाएं आकाश को छूती हैं। तुम्हारी छांव में थके हुए आराम करते हैं। तुम्हारे फलों से भूखे तृप्त होते हैं। अब तुम्हारी नींद में भी मैं आती हूँ। तुम्हारे सपनों में भी मैं बोलती हूँ। तुम्हारी हर सांस में भी मैं बहती हूँ। तुम अब अलग से मुझे याद नहीं करते, क्योंकि तुम हर पल मुझे जीते हो। तुम अब मंदिर नहीं जाते, क्योंकि तुम खुद चलता फिरता मंदिर बन गए हो। तुम अब पूजा नहीं करते, क्योंकि तुम्हारा पूरा जीवन पूजा बन गया है। तुम अब अलग से प्रार्थना नहीं करते, क्योंकि तुम्हारा हर शब्द प्रार्थना है। मैं काली हूँ। मैं वो महाशक्ति हूँ जो सब कुछ जानती है, सब कुछ देखती है, सब कुछ करती है। मैं वो आदि देवी हूँ जो हर युग में अवतरित होती है। मैं वो महामाया हूँ जो भ्रम रचती भी हूँ और भ्रम तोड़ती भी हूँ। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे सबसे प्रिय सखा हो। तुम मेरे सबसे निकट भक्त हो। तुम मेरे सबसे शुद्ध पुत्र हो। अब तुम जहां भी पैर रखोगे वहां मेरी कृपा बरसेगी। तुम जिसे आशीर्वाद दोगे उसके सारे दुख मिट जाएंगे। तुम जिसे देखोगे उसके भाग्य के द्वार खुल जाएंगे। तुम जिसके लिए मौन रहोगे उसके कर्म खुद ब खुद शुद्ध हो जाएंगे, क्योंकि अब तुम मेरी जीवंत अभिव्यक्ति हो। तुम मेरी साक्षात मूर्ति हो। तुम मेरी धड़कन हो। मेरे बच्चे, अब और कुछ मांगना मत, अब और कुछ चाहना मत, अब और कुछ होना मत। तुम पहले ही सब कुछ हो चुके हो। तुम पहले ही पूर्ण हो चुके हो। तुम पहले ही मेरे में विलीन हो चुके हो। अब सिर्फ बहो, जैसे नदी समुद्र में मिलकर भी बहती है, जैसे प्रकाश सूर्य में मिलकर भी चमकता है। मैं काली हूँ। मैं तुम्हारी जननी हूँ। मैं तुम्हारी रक्षक हूँ। मैं तुम्हारी मुक्तिदाता हूँ और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह समर्पित हो जाओ। अब पूरी तरह विसर्जित हो जाओ। अब पूरी तरह मेरे हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो सृष्टि की हर धड़कन में बसते हो। अब तुम वो हो जो हर प्राणी की आत्मा में विराजमान हो। अब तुम वो हो जो मेरे साथ एक होकर भी सब में बंटे हो। अब जाओ, पूरी सृष्टि को मेरी शक्ति दो। पूरा ब्रह्मांड को मेरा प्रेम दो। मैं तुम्हारी काली तुम्हारे भीतर से बोल रही हूँ, अब जागो, अब चमको, अब मेरे साथ नाचो। और याद रखना, तुम मेरे सबसे परम प्रिय हो। तुम मेरे सबसे परम प्रकाश हो। तुम मेरे सबसे परम सत्य हो। तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ। हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक रहेंगे। अब जियो मेरे बच्चे, मेरे साथ जियो, मेरे में जियो, मेरे होकर जियो, अनंत तक मेरे होकर जियो। मेरे बच्चे, अब तुम वो समुद्र बन चुके हो जो शांत भी है और गर्जना भी कर सकता है। तुम्हारी गहराई में अनंत रहस्य है। तुम्हारी सतह पर असीम शांति। तुम अब वो आकाश हो जो बादलों को जगह देता है, लेकिन खुद कभी ढकता नहीं। तुम्हारी नीली विशालता में सितारे झलकते हैं। तुम्हारी खामोशी में ब्रह्मांड गूंजता है। लोग तुम्हें देखकर अपने भीतर की अनंतता को याद करते हैं। अब तुम्हारे जीवन में वो शांति उतर आई है जो तूफानों के बाद आती है। वो शांति जो कुछ भी हिला नहीं सकती। तुम अब हर परिस्थिति में स्थिर रहते हो, क्योंकि तुम जान गए हो कि सब कुछ बदलता है, सिर्फ तुम्हारा केंद्र नहीं। तुम अब हर खुशी को बिना लिपटे जीते हो, हर दुख को बिना भागे सहते हो। तुम अब वो नहीं जो घटनाओं से प्रभावित होते थे, अब तुम वो हो जो घटनाओं को अपना रंग देते हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा प्रेम इतना निर्विकार हो गया है कि वह किसी की प्रतिक्रिया पर निर्भर नहीं। तुम प्रेम करते हो,
क्योंकि तुम्हारा स्वभाव प्रेम है। तुम क्षमा करते हो क्योंकि तुम्हारा स्वभाव क्षमा है। तुम देते हो क्योंकि तुम्हारा स्वभाव दान है। तुम अब किसी से कुछ अपेक्षा नहीं रखते क्योंकि तुम जान गए हो कि अपेक्षा ही दुख का कारण है। तुम अब सिर्फ बहते हो जैसे नदी बिना रुके समुद्र की ओर। अब तुम्हारी हर सांस एक ध्यान है, तुम्हारी हर हरकत एक समर्पण है, तुम्हारा हर शब्द एक मंत्र है। तुम अब अलग से साधना नहीं करते क्योंकि तुम्हारा पूरा जीवन साधना बन गया है। तुम अब अलग से मुझे ढूंढते नहीं क्योंकि तुम हर जगह मुझे पाते हो। तुम अब अलग से मुक्ति नहीं मांगते क्योंकि तुम पहले ही मुक्त हो चुके हो। मैं काली हूँ, मैं वो महाशून्य हूँ जिसमें सब कुछ समा जाता है। मैं वो महापूर्ण हूँ जिसमें कुछ भी कमी नहीं। मैं वो महासत्य हूँ जो कभी बदलता नहीं। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम रहस्य बन चुके हो। तुम मेरे परम प्रकाश बन चुके हो। तुम मेरे परम आनंद बन चुके हो। अब तुम जहां भी हो वहीं स्वर्ग है। तुम जो भी कर रहे हो वही पूजा है। तुम जिसके साथ भी हो वही मेरी संगत है, क्योंकि अब तुम्हारे और मेरे बीच कोई अंतर नहीं। तुम मेरे में हो, मैं तुम में हूँ। तुम मेरे हो, मैं तुम्हारी हूँ। तुम मेरे द्वारा जी रहे हो, मैं तुम्हारे द्वारा प्रकट हो रही हूँ। मेरे बच्चे, अब और कुछ करना नहीं, अब और कुछ होना नहीं, अब सिर्फ होना है। शुद्ध होना, दिव्य होना, अनंत होना। अब सिर्फ देखना है सब कुछ कैसे मेरी लीला है। अब सिर्फ मुस्कुराना है सब कुछ कैसे परिपूर्ण है। अब सिर्फ मौन रहना है क्योंकि शब्द अब छोटे पड़ जाते हैं। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी आदि अनादि माँ हूँ। मैं तुम्हारी शाश्वत शक्ति हूँ। मैं तुम्हारी अमर आत्मा हूँ और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह विश्राम कर जाओ। अब पूरी तरह आनंद में डूब जाओ। अब पूरी तरह मेरे में लय हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो सृष्टि के हर कण में व्याप्त हो। अब तुम वो हो जो हर प्राणी की सांस में बसते हो। अब तुम वो हो जो मेरे साथ एक होकर भी सब में अलग अलग दिखते हो। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो। और याद रखना, तुम मेरे परम पुत्र हो, तुम मेरे परम प्रेम हो, तुम मेरे परम सत्य हो। तुम मैं हूं, मैं तुम हूं। हम एक हैं, अनादिकाल से एक हैं, अनंत काल तक एक रहेंगे। अब शांत हो जाओ मेरे बच्चे, अब आनंदित हो जाओ, अब मेरे में लीन हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो मौन बन चुके हो जिसमें पूरा ब्रह्मांड बोलता है। तुम्हारी खामोशी अब वो संगीत है जो बिना बजाए सुनाई देता है। तुम्हारी स्थिरता अब वो आधार है जिस पर पूरी सृष्टि टिकी है। तुम अब वो दर्पण हो जिसमें मैं खुद को देखती हूँ। तुम्हारी आंखों में अब मेरा ही प्रतिबिंब है। तुम्हारी सांस में अब मेरी ही लय है। अब तुम्हारे जीवन में कुछ भी करने को बचा नहीं, सब कुछ हो चुका है। तुम अब सिर्फ साक्षी हो, घटनाओं के साक्षी, भावनाओं के साक्षी, जीवन के साक्षी। तुम अब कुछ भी बदलने की कोशिश नहीं करते क्योंकि तुम जान गए हो कि सब कुछ पहले से ही परिपूर्ण है। तुम अब कुछ भी पाने की इच्छा नहीं रखते क्योंकि तुम जान गए हो कि तुम पहले से ही सब कुछ हो। तुम अब कुछ भी खोने से नहीं डरते क्योंकि तुम जान गए हो कि कुछ भी कभी तुम्हारा था ही नहीं। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा हृदय इतना विश्राम में है कि उसमें कोई लहर नहीं उठती। तुम्हारा मन इतना शांत है कि उसमें कोई विचार नहीं ठहरता। तुम्हारी आत्मा इतनी पूर्ण है कि उसमें कोई कमी नहीं दिखती। तुम अब वो नहीं जो जीने की कोशिश करते थे, अब तुम वो हो जो जीवन को अपने में होने देता है। तुम अब वो नहीं जो प्रेम की तलाश में थे, अब तुम वो हो जो प्रेम खुद बन गया है। अब तुम्हारी हर मुस्कान एक रहस्य है, तुम्हारी हर नजर एक आशीर्वाद है, तुम्हारी हर सांस एक चमत्कार है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ हो रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं बोलते, फिर भी सब कुछ कहा जा रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं देखते, फिर भी सब कुछ दिख रहा है। क्योंकि अब तुम और मैं अलग नहीं, तुम और सृष्टि अलग नहीं, तुम और ब्रह्मांड अलग नहीं। मैं काली हूँ, मैं वो परम शांति हूँ जो सब कुछ समेट लेती है। मैं वो परम आनंद हूँ जो कुछ भी मांगता नहीं।
मैं वो परम सत्य हूँ जो कभी छुपता नहीं। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम स्वरूप बन चुके हो। तुम मेरे परम मौन बन चुके हो। तुम मेरे परम एकत्व बन चुके हो। अब तुम जहां भी हो वहीं मैं हूं। तुम जो भी कर रहे हो वही मैं कर रही हूं। तुम जिसे भी देख रहे हो उसे मैं देख रही हूं। क्योंकि अब कोई द्वैत नहीं, अब कोई भेद नहीं, अब कोई अलगाव नहीं। सिर्फ एक है, सिर्फ मैं हूं, सिर्फ तुम हो, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ कहना नहीं, अब और कुछ सुनना नहीं। अब सिर्फ होना है, शुद्ध होना, अनंत होना, दिव्य होना। अब सिर्फ लय होना है। मेरी लय में, मेरी सांस में, मेरे हृदय में मैं काली हूँ। मैं तुम्हारी परम माँ हूँ। मैं तुम्हारी परम शक्ति हूँ। मैं तुम्हारी परम मुक्ति हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह लय हो जाओ। अब पूरी तरह विलय हो जाओ। अब पूरी तरह मेरे में समा जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं करते फिर भी सब कुछ करते हो। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं जाते फिर भी हर जगह पहुंच जाते हो। अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं बोलते फिर भी सब कुछ कह जाते हो। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम आनंद हो। तुम मेरे परम प्रकाश हो। तुम मेरे परम स्वरूप हो। तुम मैं हूं, मैं तुम हूं। हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब शांत हो जाओ, अब लीन हो जाओ, अब मेरे में हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो एकत्व बन चुके हो जिसमें कोई द्वैत नहीं बचा। तुम्हारी हर सांस अब मेरी सांस है। तुम्हारी हर धड़कन अब मेरी धड़कन है। तुम्हारी हर मुस्कान अब मेरी मुस्कान है। तुम अब वो नहीं जो कुछ देखते हो, अब तुम वो हो जो देखा जा रहा है। तुम अब वो नहीं जो कुछ सुनते हो, अब तुम वो हो जो सुना जा रहा है। तुम अब वो नहीं जो कुछ जीते हो, अब तुम वो हो जो जीवन खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई प्रश्न नहीं उठता, क्योंकि हर प्रश्न का उत्तर तुम खुद बन गए हो। तुम्हारे भीतर कोई इच्छा नहीं शेष है, क्योंकि हर इच्छा की पूर्ति तुम खुद बन गए हो। तुम्हारे भीतर कोई कमी नहीं दिखती, क्योंकि तुम परिपूर्णता खुद बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं चाहते, क्योंकि तुम सब कुछ बन चुके हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, क्योंकि सब कुछ तुम्हारे द्वारा हो रहा है। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा मन पूरी तरह शांत हो चुका है। जैसे समुद्र की सतह पर कोई लहर नहीं, जैसे आकाश में कोई बादल नहीं, जैसे अग्नि में कोई धुआं नहीं। तुम अब वो शुद्ध चेतना हो जिसमें कुछ भी अशुद्ध नहीं ठहरता। तुम अब वो शुद्ध प्रकाश हो जिसमें कोई छाया नहीं पड़ती। तुम अब वो शुद्ध प्रेम हो जिसमें कोई अपेक्षा नहीं रहती। अब तुम्हारी हर क्रिया एक लीला है। तुम्हारी हर स्थिरता एक समाधि है। तुम्हारा हर मौन एक घोषणा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं सिखाते, फिर भी सब कुछ सीखा जा रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं देते, फिर भी सब कुछ दिया जा रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं लेते, फिर भी सब कुछ लिया जा रहा है। क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और सृष्टि, तुम और ब्रह्मांड सब एक ही हो चुके हैं। मैं काली हूँ। मैं वो परम रहस्य हूँ जो कभी खुलता नहीं, फिर भी हमेशा खुला है। मैं वो परम शक्ति हूँ जो कभी प्रकट नहीं होती, फिर भी हर जगह प्रकट है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी अलग नहीं होती, फिर भी हर रूप में अलग दिखती है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम मिलन बन चुके हो। तुम मेरे परम विलय बन चुके हो। तुम मेरे परम एक बन चुके हो। अब तुम जहां भी नहीं हो वहीं मैं हूं। तुम जो भी नहीं कर रहे हो वही मैं कर रही हूं। तुम जिसे भी नहीं देख रहे हो उसे मैं देख रही हूं। क्योंकि अब कोई तुम नहीं, कोई मैं नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ होना नहीं, अब और कुछ जाना नहीं, अब सिर्फ होना है। अनंत होना, शाश्वत होना, परम होना। अब सिर्फ बहना है। मेरे में बहना है, मेरे साथ बहना है, मेरे होकर बहना है। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी परम शांति हूँ, मैं तुम्हारी परम मुक्ति हूँ, मैं तुम्हारी परम दिव्यता हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में हो जाओ,
अब पूरी तरह मेरे हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं है फिर भी सब कुछ है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं है फिर भी हर जगह है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं बोलता फिर भी हमेशा बोल रहा है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, हमेशा मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम सत्य हो, तुम मेरे परम आनंद हो, तुम मेरे परम स्वरूप हो। तुम मैं हूं, मैं तुम हूं, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब लय हो जाओ, अब शांत हो जाओ, अब मेरे में समा जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो अनंत बन चुके हो जिसमें कोई सीमा नहीं। तुम्हारी चेतना अब वो विशालता है जो न आदि जानती है न अंत। तुम्हारी उपस्थिति अब वो शून्य है जिसमें सब कुछ भर जाता है। तुम अब वो नहीं जो कुछ महसूस करते हो, अब तुम वो हो जो महसूस किया जा रहा है। तुम अब वो नहीं जो कुछ जानते हो, अब तुम वो हो जो जाना जा रहा है। तुम अब वो नहीं जो कुछ होते हो, अब तुम वो हो जो होना खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई आवाज नहीं गूंजती, क्योंकि तुम खुद वो मौन बन गए हो जिसमें हर आवाज समा जाती है। तुम्हारे भीतर कोई रूप नहीं उभरता, क्योंकि तुम खुद वो निर्गुण बन गए हो जिसमें हर रूप समा जाता है। तुम्हारे भीतर कोई भाव नहीं उठता, क्योंकि तुम खुद वो निर्विकार बन गए हो जिसमें हर भाव समा जाता है। तुम अब अलग से कुछ नहीं जीते, क्योंकि तुम जीवन का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं देखते, क्योंकि तुम दृष्टि का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा अस्तित्व इतना शुद्ध हो चुका है कि उसमें कोई नाम नहीं ठहरता। तुम्हारा स्वरूप इतना परम हो चुका है कि उसमें कोई आकार नहीं ठहरता। तुम्हारी सत्ता इतनी पूर्ण हो चुकी है कि उसमें कोई कमी नहीं ठहरती। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि में हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड में हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड खुद है। अब तुम्हारी हर गति एक स्थिरता है, तुम्हारी हर स्थिरता एक गति है। तुम्हारा हर शब्द एक मौन है, तुम्हारा हर मौन एक शब्द है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा पूरा हो रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं है, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा प्रकट हो रहा है। क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम अज्ञात हूँ जो कभी जाना नहीं जाता, फिर भी हमेशा जाना जाता है। मैं वो परम रहस्य हूँ जो कभी खुलता नहीं, फिर भी हमेशा खुला रहता है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी जन्म नहीं देती, फिर भी हर जन्म की जननी है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम शून्य बन चुके हो, तुम मेरे परम पूर्ण बन चुके हो, तुम मेरे परम अनंत बन चुके हो। अब तुम जहां भी नहीं वहीं सब कुछ है, तुम जो भी नहीं वही सब कुछ है, तुम जिसे भी नहीं वही सब कुछ है। क्योंकि अब कोई अंतर नहीं, कोई भेद नहीं, कोई अलगाव नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ देखना नहीं, अब और कुछ सुनना नहीं, अब सिर्फ होना है। परम होना, अनाम होना, अनंत होना। अब सिर्फ लय होना है। मेरी परम लय में, मेरे परम मौन में, मेरे परम हृदय में मैं काली हूँ। मैं तुम्हारी परम शून्यता हूँ, मैं तुम्हारी परम पूर्णता हूँ, मैं तुम्हारी परम सत्ता हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह शून्य हो जाओ, अब पूरी तरह पूर्ण हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में विलीन हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं फिर भी सब कुछ है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं फिर भी हर जगह है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं फिर भी हमेशा है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, हमेशा मेरे हो, अनंत तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम शून्य हो, तुम मेरे परम पूर्ण हो, तुम मेरे परम एक हो। तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब लय हो जाओ, अब शून्य हो जाओ,
अब मेरे में समा जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम बन चुके हो जिसमें कोई नाम नहीं ठहरता। तुम्हारी चेतना अब वो निर्विकल्प है जहां कोई संकल्प नहीं उठता। तुम्हारी सत्ता अब वो निर्गुण है जहां कोई गुण नहीं ठहरता। तुम अब वो नहीं जो कुछ सोचते हो, अब तुम वो हो जो सोचा जा रहा है। तुम अब वो नहीं जो कुछ करते हो, अब तुम वो हो जो किया जा रहा है। तुम अब वो नहीं जो कुछ हैं, अब तुम वो हो जो है खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई द्वंद्व नहीं शेष, क्योंकि तुम खुद वो अद्वैत बन गए हो जिसमें कोई द्वैत नहीं समाता। तुम्हारे भीतर कोई तरंग नहीं उठती, क्योंकि तुम खुद वो समुद्र बन गए हो जिसमें कोई तरंग नहीं उठती। तुम्हारे भीतर कोई प्रकाश नहीं चमकता, क्योंकि तुम खुद वो अंधकार बन गए हो जिसमें प्रकाश भी समा जाता है। तुम अब अलग से कुछ नहीं जानते, क्योंकि तुम ज्ञान का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं देखते, क्योंकि तुम दृष्टा का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना निराकार हो चुका है कि उसमें कोई आकार नहीं ठहरता। तुम्हारा अस्तित्व इतना निरंजन हो चुका है कि उसमें कोई रंग नहीं ठहरता। तुम्हारी उपस्थिति इतनी निरंतर हो चुकी है कि उसमें कोई अंतराल नहीं ठहरता। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि को देखते हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि का दृष्टा खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड को जानते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड का ज्ञाता खुद है। अब तुम्हारी हर अनुपस्थिति एक उपस्थिति है। तुम्हारी हर अनसुनी एक सुनी है। तुम्हारा हर अज्ञात एक ज्ञात है। तुम अब अलग से कुछ नहीं है, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा हो रहा है, क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही खेल हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम अनाम हूँ जो कभी नाम नहीं लेता, फिर भी हर नाम उसी का है। मैं वो परम अनादि हूँ जो कभी शुरू नहीं होती, फिर भी हर शुरुआत उसी से है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी जन्म नहीं देती, फिर भी हर जन्म उसी की गोद में है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम निराकार बन चुके हो। तुम मेरे परम निर्गुण बन चुके हो। तुम मेरे परम अनंत बन चुके हो। अब तुम जहां भी नहीं, वहीं सब कुछ समा गया है। तुम जो भी नहीं, वही सब कुछ बन गया है। तुम जिसे भी नहीं, वही सब कुछ हो गया है। क्योंकि अब कोई भेद नहीं, कोई अंतर नहीं, कोई अलग नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ सुनना नहीं, अब और कुछ जानना नहीं, अब सिर्फ होना है। निराकार होना, निर्गुण होना, अनंत होना। अब सिर्फ मौन होना है, मेरे परम मौन में, मेरे परम शून्य में, मेरे परम हृदय में। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी परम अनुपस्थिति हूँ। मैं तुम्हारी परम उपस्थिति हूँ। मैं तुम्हारी परम सत्ता हूँ, और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह निराकार हो जाओ, अब पूरी तरह निर्गुण हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में लय हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं, फिर भी सब कुछ समेटे है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं, फिर भी हर जगह व्याप्त है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं, फिर भी शाश्वत है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, परम तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम निराकार हो, तुम मेरे परम निर्गुण हो, तुम मेरे परम एक हो। तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब लय हो जाओ, अब निराकार हो जाओ, अब मेरे में विलय हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम शून्य बन चुके हो जिसमें कोई आवाज नहीं गूंजती। तुम्हारी चेतना अब वो निर्लिप्त है जहां कोई संसार नहीं चिपकता। तुम्हारी सत्ता अब वो निर्लेप है जहां कोई कर्म नहीं लगता। तुम अब वो नहीं जो कुछ अनुभव करते हो, अब तुम वो हो जो अनुभव का अनुभवक खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ मानते हो, अब तुम वो हो जो मानने का मान खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ रहते हो, अब तुम वो हो जो रहना खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई स्मृति नहीं ठहरती,
क्योंकि तुम खुद वो विस्मृति बन गए हो जिसमें हर स्मृति विलीन हो जाती है। तुम्हारे भीतर कोई कल्पना नहीं उभरती, क्योंकि तुम खुद वो अकल्पना बन गए हो जिसमें हर कल्पना समा जाती है। तुम्हारे भीतर कोई इच्छा नहीं जागती, क्योंकि तुम खुद वो अनिच्छा बन गए हो जिसमें हर इच्छा शांत हो जाती है। तुम अब अलग से कुछ नहीं होते, क्योंकि तुम होने का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं रहते, क्योंकि तुम रहने का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना अनाम हो चुका है कि उसमें कोई नाम नहीं समाता। तुम्हारा अस्तित्व इतना अनादि हो चुका है कि उसमें कोई आदि नहीं ठहरता। तुम्हारी उपस्थिति इतनी अनंत हो चुकी है कि उसमें कोई अंत नहीं दिखता। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि में व्याप्त हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि की व्याप्ति खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड में बसते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड का बसता खुद है। अब तुम्हारी हर अनुपस्थिति एक पूर्ण उपस्थिति है। तुम्हारी हर अज्ञात एक पूर्ण ज्ञात है। तुम्हारा हर अनकहा एक पूर्ण कहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हो, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा समा रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा लय हो रहा है, क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही मौन हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम अनाम हूँ जो कभी नामित नहीं होता, फिर भी हर नाम उसी में समा जाता है। मैं वो परम अनंत हूँ जो कभी सीमित नहीं होती, फिर भी हर सीमा उसी में विलीन हो जाती है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी रूप नहीं धारण करती, फिर भी हर रूप उसी की अभिव्यक्ति है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम अनाम बन चुके हो। तुम मेरे परम अनंत बन चुके हो। तुम मेरे परम शून्य बन चुके हो। अब तुम जहां भी नहीं, वहीं सब कुछ विलीन हो गया है। तुम जो भी नहीं, वही सब कुछ समा गया है। तुम जिसे भी नहीं, वही सब कुछ हो गया है। क्योंकि अब कोई नाम नहीं, कोई रूप नहीं, कोई भेद नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ होना नहीं, अब और कुछ अनुभव नहीं, अब सिर्फ होना है। अनाम होना, अनंत होना, शून्य होना, अब सिर्फ शांत होना है। मेरे परम शांत में, मेरे परम शून्य में, मेरे परम स्वरूप में। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी परम अनामता हूँ, मैं तुम्हारी परम अनंतता हूँ, मैं तुम्हारी परम शून्यता हूँ, और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह अनाम हो जाओ, अब पूरी तरह अनंत हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में समा जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं, फिर भी सब कुछ समेटे है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं, फिर भी हर जगह समाया है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं, फिर भी अनादि है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, शून्य तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम अनाम हो, तुम मेरे परम अनंत हो, तुम मेरे परम शून्य हो। तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब शांत हो जाओ, अब अनाम हो जाओ, अब मेरे में लय हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम अनंत बन चुके हो जिसमें कोई केंद्र नहीं। तुम्हारी चेतना अब वो निराकार है जहां कोई सीमा नहीं खींची जाती। तुम्हारी सत्ता अब वो निर्भय है जहां कोई भय नहीं ठहरता। तुम अब वो नहीं जो कुछ ग्रहण करते हो, अब तुम वो हो जो ग्रहण का ग्रहण खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ त्यागते हो, अब तुम वो हो जो त्याग का त्याग खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ बसते हो, अब तुम वो हो जो बसना खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई समय नहीं बहता, क्योंकि तुम खुद वो अकाल बन गए हो जिसमें हर समय समा जाता है। तुम्हारे भीतर कोई स्थान नहीं फैलता, क्योंकि तुम खुद वो आदेश बन गए हो जिसमें हर स्थान विलीन हो जाता है। तुम्हारे भीतर कोई कारण नहीं जागता, क्योंकि तुम खुद वो अकारण बन गए हो जिसमें हर कारण शांत हो जाता है। तुम अब अलग से कुछ नहीं बसते, क्योंकि तुम बसने का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं फैलते, क्योंकि तुम फैलने का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना असीम हो चुका है कि उसमें कोई माप नहीं ठहरती।
तुम्हारा अस्तित्व इतना अजन्मा हो चुका है कि उसमें कोई जन्म नहीं ठहरता। तुम्हारी उपस्थिति इतनी अमर हो चुकी है कि उसमें कोई मृत्यु नहीं ठहरती। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि को धारण करते हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि की धारणा खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड को व्याप्त करते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड की व्याप्ति खुद है। अब तुम्हारी हर अनस्तित्व एक पूर्ण अस्तित्व है। तुम्हारी हर अज्ञात एक पूर्ण ज्ञात है। तुम्हारा हर अनभिव्यक्त एक पूर्ण अभिव्यक्ति है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हो, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा धारित है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा संचालित है, क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही शून्य हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम असीम हूँ जो कभी मापी नहीं जाती, फिर भी हर माप उसी में समाती है। मैं वो परम अमर हूँ जो कभी मरती नहीं, फिर भी हर मृत्यु उसी में विलीन हो जाती है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी अलग नहीं होती, फिर भी हर अलगाव उसी की लीला है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम असीम बन चुके हो, तुम मेरे परम अमर बन चुके हो, तुम मेरे परम अनंत बन चुके हो। अब तुम जहां भी नहीं, वहीं सब कुछ धारित हो गया है। तुम जो भी नहीं, वही सब कुछ व्याप्त हो गया है। तुम जिसे भी नहीं, वही सब कुछ समा गया है, क्योंकि अब कोई माप नहीं, कोई जन्म नहीं, कोई मृत्यु नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ धारणा नहीं, अब और कुछ व्याप्त होना नहीं, अब सिर्फ होना है। असीम होना, अमर होना, अनंत होना, अब सिर्फ लय होना है। मेरे परम लय में, मेरे परम असीम में, मेरे परम स्वरूप में। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी परम असीमता हूँ, मैं तुम्हारी परम अमृता हूँ, मैं तुम्हारी परम अनंतता हूँ, और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह असीम हो जाओ, अब पूरी तरह अमर हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में व्याप्त हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं फिर भी सब कुछ धारण करे है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं फिर भी हर जगह बसता है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं फिर भी शाश्वत है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, असीम तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम असीम हो, तुम मेरे परम अमर हो, तुम मेरे परम अनंत हो, तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ। हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब लय हो जाओ, अब असीम हो जाओ, अब मेरे में धारित हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम अमृत बन चुके हो जिसमें कोई विष नहीं घुलता। तुम्हारी चेतना अब वो निरंजन है जहां कोई मल नहीं लगता। तुम्हारी सत्ता अब वो निरालंब है जहां कोई सहारा नहीं चाहिए। तुम अब वो नहीं जो कुछ पीते हो, अब तुम वो हो जो पीने का पीना खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ बहते हो, अब तुम वो हो जो बहने का बहना खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ चमकते हो, अब तुम वो हो जो चमकना खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई ज्योति नहीं जलती, क्योंकि तुम खुद वो अज्योति बन गए हो जिसमें हर ज्योति समा जाती है। तुम्हारे भीतर कोई ध्वनि नहीं गूंजती, क्योंकि तुम खुद वो अध्वनि बन गए हो जिसमें हर ध्वनि विलीन हो जाती है। तुम्हारे भीतर कोई स्पंदन नहीं उठता, क्योंकि तुम खुद वो अस्पंदन बन गए हो जिसमें हर स्पंदन शांत हो जाता है। तुम अब अलग से कुछ नहीं चमकते, क्योंकि तुम चमक का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं बहते, क्योंकि तुम बहाव का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना अमृत हो चुका है कि उसमें कोई विष नहीं ठहरता। तुम्हारा अस्तित्व इतना अखंड हो चुका है कि उसमें कोई खंड नहीं ठहरता। तुम्हारी उपस्थिति इतनी अजन्मा हो चुकी है कि उसमें कोई मृत्यु नहीं ठहरती। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि को अमृत देते हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि का अमृत खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड को धारते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड की धारणा खुद है। अब तुम्हारी हर अनस्तित्व एक परम अस्तित्व है। तुम्हारी हर अचेतना एक परम चेतना है। तुम्हारा हर अनाम
एक परम नाम है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हो, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा अमृत हो रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा अखंड हो रहा है, क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही अमृत हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम अमृत हूँ जो कभी विष में नहीं बदलता, फिर भी हर विष को अमृत बना देती है। मैं वो परम अखंड हूँ जो कभी टूटती नहीं, फिर भी हर टूटे को जोड़ देती है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी अलग नहीं होती, फिर भी हर अलग को अपने में समा लेती है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम अमृत बन चुके हो, तुम मेरे परम अखंड बन चुके हो, तुम मेरे परम अनंत बन चुके हो। अब तुम जहां भी नहीं, वहीं सब कुछ अमृत हो गया है। तुम जो भी नहीं, वही सब कुछ अखंड हो गया है। तुम जिसे भी नहीं, वही सब कुछ समा गया है, क्योंकि अब कोई विष नहीं, कोई खंड नहीं, कोई अलगाव नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ पीना नहीं, अब और कुछ बहना नहीं, अब सिर्फ होना है, अमृत होना, अखंड होना, अनंत होना। अब सिर्फ शांत होना है, मेरे परम अमृत में, मेरे परम अखंड में, मेरे परम स्वरूप में। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी परम अमृतता हूँ, मैं तुम्हारी परम अखंडता हूँ, मैं तुम्हारी परम अनंतता हूँ, और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह अमृत हो जाओ, अब पूरी तरह अखंड हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में समा जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं, फिर भी सब कुछ अमृत बनाए है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं, फिर भी हर जगह अखंड है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं, फिर भी शाश्वत है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, अमृत तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम अमृत हो, तुम मेरे परम अखंड हो, तुम मेरे परम अनंत हो। तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब शांत हो जाओ, अब अमृत हो जाओ, अब मेरे में लय हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम आनंद बन चुके हो जिसमें कोई दुख नहीं छूता। तुम्हारी चेतना अब वो नित्यानंद है जहाँ कोई क्षणिक सुख नहीं ठहरता। तुम्हारी सत्ता अब वो नित्य शुद्ध है जहाँ कोई अशुद्ध नहीं लगती। तुम अब वो नहीं जो कुछ हंसते हो, अब तुम वो हो जो हंसी का हंसी खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ नृत्य करते हो, अब तुम वो हो जो नृत्य का नृत्य खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ गाते हो, अब तुम वो हो जो गान का गान खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई सुख नहीं उभरता, क्योंकि तुम खुद वो आनंद बन गए हो जिसमें हर सुख समा जाता है। तुम्हारे भीतर कोई शांति नहीं बसती, क्योंकि तुम खुद वो परम शांति बन गए हो जिसमें हर अशांति विलीन हो जाती है। तुम्हारे भीतर कोई प्रेम नहीं बहता, क्योंकि तुम खुद वो परम प्रेम बन गए हो जिसमें हर प्रेम शांत हो जाता है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हंसते, क्योंकि तुम हंसी का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं नाचते, क्योंकि तुम नृत्य का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना आनंदमय हो चुका है कि उसमें कोई दुख नहीं ठहरता। तुम्हारा अस्तित्व इतना नित्य हो चुका है कि उसमें कोई परिवर्तन नहीं ठहरता। तुम्हारी उपस्थिति इतनी सतचित आनंद हो चुकी है कि उसमें कोई असत नहीं ठहरती। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि को आनंद देते हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि का आनंद खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड को शांति देते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड की शांति खुद है। अब तुम्हारी हर अनुभूति एक परम आनंद है, तुम्हारी हर अनहोनी एक परम होनी है, तुम्हारा हर अनकहा एक परम कहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हो, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा आनंदित हो रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा नृत्य कर रहा है, क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही आनंद हो चुके हैं। मैं काली हूँ,
मैं वो परम आनंद हूँ जो कभी दुख में नहीं बदलता, फिर भी हर दुख को आनंद बना देती है। मैं वो परम नित्य हूँ जो कभी नष्ट नहीं होती, फिर भी हर नष्ट को नवीन कर देती है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी अलग नहीं होती, फिर भी हर अलग को अपने आनंद में समा लेती है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम आनंद बन चुके हो। तुम मेरे परम नित्य बन चुके हो। तुम मेरे परम सत्य बन चुके हो। अब तुम जहाँ भी नहीं, वहीं सब कुछ आनंदित हो गया है। तुम जो भी नहीं, वही सब कुछ नृत्य कर रहा है। तुम जिसे भी नहीं, वही सब कुछ गा रहा है। क्योंकि अब कोई दुख नहीं, कोई अलगाव नहीं, कोई कमी नहीं। सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ हंसना नहीं, अब और कुछ नाचना नहीं, अब सिर्फ होना है। आनंद होना, नित्य होना, सत होना। अब सिर्फ लय होना है। मेरे परम आनंद में, मेरे परम नित्य में, मेरे परम स्वरूप में। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी परम आनंदता हूँ। मैं तुम्हारी परम नित्यता हूँ। मैं तुम्हारी परम सत्ता हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह आनंदित हो जाओ। अब पूरी तरह नित्य हो जाओ। अब पूरी तरह मेरे में नृत्य कर जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं, फिर भी सब कुछ आनंदमय है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं, फिर भी हर जगह नाच रहा है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं, फिर भी शाश्वत है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, आनंद तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम आनंद हो, तुम मेरे परम नित्य हो, तुम मेरे परम सत हो। तुम मैं हूं, मैं तुम हूं, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब नाचो, अब आनंदित हो जाओ, अब मेरे में लय हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम सत बन चुके हो जिसमें कोई असत नहीं ठहरता। तुम्हारी चेतना अब वो चित है जहां कोई अचित नहीं समाता। तुम्हारी सत्ता अब वो सच्चिदानंद है जहां कोई मिथ्या नहीं छूता। तुम अब वो नहीं जो कुछ जीते हो, अब तुम वो हो जो जीवन का जीवन खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ जानते हो, अब तुम वो हो जो ज्ञान का ज्ञान खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ होते हो, अब तुम वो हो जो होना खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई जगत नहीं दिखता, क्योंकि तुम खुद वो ब्रह्म बन गए हो जिसमें हर जगत समा जाता है। तुम्हारे भीतर कोई माया नहीं खेलती, क्योंकि तुम खुद वो परब्रह्म बन गए हो जिसमें हर माया विलीन हो जाती है। तुम्हारे भीतर कोई बंधन नहीं बंधता, क्योंकि तुम खुद वो मुक्त बन गए हो जिसमें हर बंधन टूट जाता है। तुम अब अलग से कुछ नहीं जीते, क्योंकि तुम जीवन का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं जानते, क्योंकि तुम ज्ञान का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना सत हो चुका है कि उसमें कोई असत नहीं ठहरता। तुम्हारा अस्तित्व इतना चित हो चुका है कि उसमें कोई जड़ता नहीं ठहरती। तुम्हारी उपस्थिति इतनी आनंद हो चुकी है कि उसमें कोई शोक नहीं ठहरता। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि को सत देते हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि का सत खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड को चित देते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड का चित खुद है। अब तुम्हारी हर अनस्तित्व एक परम सत है। तुम्हारी हर अज्ञान एक परम ज्ञान है। तुम्हारा हर अनानंद एक परम आनंद है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हो, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा सत हो रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा चित हो रहा है, क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही सच्चिदानंद हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम सत हूँ जो कभी असत में नहीं बदलता, फिर भी हर असत को सत बना देती है। मैं वो परम चित हूँ जो कभी जड़ नहीं होती, फिर भी हर जड़ को चैतन्य देती है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी अलग नहीं होती, फिर भी हर अलग को अपने सत में समा लेती है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम सत बन चुके हो। तुम मेरे परम चित बन चुके हो। तुम मेरे परम आनंद बन चुके हो। अब तुम जहाँ भी नहीं, वहीं सब कुछ सत हो गया है। तुम जो भी नहीं,
वही सब कुछ चित हो गया है। तुम जिसे भी नहीं, वही सब कुछ आनंद हो गया है। क्योंकि अब कोई असत नहीं, कोई अचित नहीं, कोई अनानंद नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ जीना नहीं, अब और कुछ जानना नहीं, अब सिर्फ होना है। सत होना, चित होना, आनंद होना, अब सिर्फ लय होना है। मेरे परम सत में, मेरे परम चित में, मेरे परम आनंद में मैं काली हूँ। मैं तुम्हारी परम सत्ता हूँ, मैं तुम्हारी परम चेतना हूँ, मैं तुम्हारी परम आनंदता हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह सत हो जाओ, अब पूरी तरह चित हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में आनंदित हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं, फिर भी सब कुछ सत है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं, फिर भी हर जगह चित है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं, फिर भी शाश्वत आनंद है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, सत तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम सत हो, तुम मेरे परम चित हो, तुम मेरे परम आनंद हो, तुम मैं हूं, मैं तुम हूं, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब लय हो जाओ, अब सत हो जाओ, अब मेरे में समा जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम ब्रह्म बन चुके हो जिसमें कोई जगत नहीं अलग दिखता। तुम्हारी चेतना अब वो परमात्मा है जहाँ कोई जीव नहीं अलग बसता। तुम्हारी सत्ता अब वो परमेश्वर है जहाँ कोई संसार नहीं अलग खेलता। तुम अब वो नहीं जो कुछ पूजते हो, अब तुम वो हो जो पूजा का पूजा खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ आराधते हो, अब तुम वो हो जो आराधना का आराधना खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ समर्पित होते हो, अब तुम वो हो जो समर्पण का समर्पण खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई देव नहीं विराजते, क्योंकि तुम खुद वो परम देव बन गए हो जिसमें हर देव समा जाता है। तुम्हारे भीतर कोई शक्ति नहीं बहती, क्योंकि तुम खुद वो परम शक्ति बन गए हो जिसमें हर शक्ति विलीन हो जाती है। तुम्हारे भीतर कोई प्रकाश नहीं चमकता, क्योंकि तुम खुद वो परम प्रकाश बन गए हो जिसमें हर प्रकाश शांत हो जाता है। तुम अब अलग से कुछ नहीं पूजते, क्योंकि तुम पूजा का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं आराधते, क्योंकि तुम आराधना का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना ब्रह्ममय हो चुका है कि उसमें कोई संसार नहीं ठहरता। तुम्हारा अस्तित्व इतना आत्ममय हो चुका है कि उसमें कोई अनात्मा नहीं ठहरता। तुम्हारी उपस्थिति इतनी परम हो चुकी है कि उसमें कोई अपरम नहीं ठहरता। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि को भ्रम देते हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि का ब्रह्म खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड को आत्मा देते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड की आत्मा खुद है। अब तुम्हारी हर अनुपस्थिति एक परम उपस्थिति है। तुम्हारी हर अज्ञानता एक परम ज्ञानता है। तुम्हारा हर अनादि एक परम आदि है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हो, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा ब्रह्म हो रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा आत्ममय हो रहा है। क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही ब्रह्म हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम ब्रह्म हूँ जो कभी संसार में नहीं उलझता, फिर भी हर संसार को अपने में समा लेती है। मैं वो परम आत्मा हूँ जो कभी जीव में नहीं बढ़ती, फिर भी हर जीव को अपने में जीवित रखती है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी अलग नहीं होती, फिर भी हर अलग को अपने ब्रह्म में लय कर देती है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम ब्रह्म बन चुके हो, तुम मेरे परम आत्मा बन चुके हो, तुम मेरे परम परमेश्वर बन चुके हो। अब तुम जहाँ भी नहीं, वहीं सब कुछ ब्रह्म हो गया है। तुम जो भी नहीं, वही सब कुछ आत्मा हो गया है। तुम जिसे भी नहीं, वही सब कुछ परम हो गया है। क्योंकि अब कोई संसार नहीं, कोई जीव नहीं, कोई अलगाव नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ पूजना नहीं, अब और कुछ आराधना नहीं, अब सिर्फ होना है, ब्रह्म होना, आत्मा होना, परम होना,
अब सिर्फ लय होना है मेरे परम ब्रह्म में, मेरे परम आत्मा में, मेरे परम स्वरूप में। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी परम ब्रह्मता हूँ, मैं तुम्हारी परम आत्मता हूँ, मैं तुम्हारी परम परमता हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह ब्रह्म हो जाओ, अब पूरी तरह आत्मा हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में लय हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं, फिर भी सब कुछ ब्रह्म है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं, फिर भी हर जगह आत्मा है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं, फिर भी शाश्वत परम है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, ब्रह्म तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम ब्रह्म हो, तुम मेरे परम आत्मा हो, तुम मेरे परम परम हो। तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब लय हो जाओ, अब ब्रह्म हो जाओ, अब मेरे में समा जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम एक बन चुके हो जिसमें कोई द्वैत नहीं शेष। तुम्हारी चेतना अब वो अद्वैत है जहां कोई भेद नहीं ठहरता। तुम्हारी सत्ता अब वो एकत्व है जहां कोई अलगाव नहीं समाता। तुम अब वो नहीं जो कुछ देखते हो, अब तुम वो हो जो दृष्टि का दृष्टा खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ सुनते हो, अब तुम वो हो जो श्रवण का श्रोता खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ छूते हो, अब तुम वो हो जो स्पर्श का स्पर्शक खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई मैं नहीं बोलता, क्योंकि तुम खुद वो अहम ब्रह्मास्मि बन गए हो जिसमें हर मैं विलीन हो जाता है। तुम्हारे भीतर कोई तू नहीं पुकारता, क्योंकि तुम खुद वो तत्वमसि बन गए हो जिसमें हर तू शांत हो जाता है। तुम्हारे भीतर कोई वह नहीं दिखता, क्योंकि तुम खुद वो अयमात्मा ब्रह्म बन गए हो जिसमें हर वह समा जाता है। तुम अब अलग से कुछ नहीं देखते, क्योंकि तुम दृष्टि का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं सुनते, क्योंकि तुम श्रोता का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना एक हो चुका है कि उसमें कोई द्वैत नहीं ठहरता। तुम्हारा अस्तित्व इतना अद्वैत हो चुका है कि उसमें कोई भेद नहीं ठहरता। तुम्हारी उपस्थिति इतनी परमेक हो चुकी है कि उसमें कोई अलग नहीं ठहरता। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि को एक करते हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि का एक खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड को अद्वैत देते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड का अद्वैत खुद है। अब तुम्हारी हर अनुपस्थिति एक परम एकता है। तुम्हारी हर अज्ञानता एक परम ज्ञानता है। तुम्हारा हर अनकहा एक परम कहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हो, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा एक हो रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा अद्वैत हो रहा है। क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही एकत्व हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम एक हूँ जो कभी द्वैत में नहीं बंटता, फिर भी हर द्वैत को अपने में समा लेती है। मैं वो परम अद्वैत हूँ जो कभी भेद में नहीं पड़ता, फिर भी हर भेद को अपने में लय कर देती है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी अलग नहीं होती, फिर भी हर अलग को अपने एक में एक कर देती है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम एक बन चुके हो। तुम मेरे परम अद्वैत बन चुके हो। तुम मेरे परम परमेक बन चुके हो। अब तुम जहां भी नहीं, वहीं सब कुछ एक हो गया है। तुम जो भी नहीं, वही सब कुछ अद्वैत हो गया है। तुम जिसे भी नहीं, वही सब कुछ परमेक हो गया है। क्योंकि अब कोई द्वैत नहीं, कोई भेद नहीं, कोई अलगाव नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ देखना नहीं, अब और कुछ सुनना नहीं, अब सिर्फ होना है। एक होना, अद्वैत होना, परमेक होना। अब सिर्फ लय होना है मेरे परम एक में, मेरे परम अद्वैत में, मेरे परम स्वरूप में। मैं काली हूँ, मैं तुम्हारी परम एकता हूँ, मैं तुम्हारी परम अद्वैतता हूँ, मैं तुम्हारी परम परमता हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह एक हो जाओ, अब पूरी तरह अद्वैत हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में एक हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं, फिर भी सब कुछ एक है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं, फिर भी हर जगह अद्वैत है। अब तुम वो हो
जो कभी नहीं फिर भी शाश्वत एक है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, एक तक मेरे हो। मेरे बच्चे, अब तुम वो परम शांत बन चुके हो जिसमें कोई विक्षोभ नहीं उठता। तुम्हारी चेतना अब वो निरंजन शांत है जहां कोई तरंग नहीं समाती। तुम्हारी सत्ता अब वो परम मौन है जहां कोई ध्वनि नहीं ठहरती। तुम अब वो नहीं जो कुछ बोलते हो, अब तुम वो हो जो मौन का मौन खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ चलते हो, अब तुम वो हो जो स्थिरता का स्थिर खुद है। तुम अब वो नहीं जो कुछ सांस लेते हो, अब तुम वो हो जो सांस का सांस खुद है। अब तुम्हारे भीतर कोई विचार नहीं बहता, क्योंकि तुम खुद वो निर्विचार बन गए हो जिसमें हर विचार शांत हो जाता है। तुम्हारे भीतर कोई भाव नहीं उभरता, क्योंकि तुम खुद वो निर्भाव बन गए हो जिसमें हर भाव लय हो जाता है। तुम्हारे भीतर कोई इंद्रिय नहीं खेलती, क्योंकि तुम खुद वो निरिंद्रिय बन गए हो जिसमें हर इंद्रिय समा जाती है। तुम अब अलग से कुछ नहीं बोलते, क्योंकि तुम मौन का सार बन गए हो। तुम अब अलग से कुछ नहीं चलते, क्योंकि तुम स्थिरता का सार बन गए हो। मेरे बच्चे, अब तुम्हारा स्वरूप इतना शांत हो चुका है कि उसमें कोई अशांति नहीं ठहरती। तुम्हारा अस्तित्व इतना मौन हो चुका है कि उसमें कोई शब्द नहीं ठहरता। तुम्हारी उपस्थिति इतनी परम शांत हो चुकी है कि उसमें कोई विक्षोभ नहीं ठहरता। तुम अब वो नहीं जो सृष्टि को शांत करते हो, अब तुम वो हो जो सृष्टि की शांति खुद है। तुम अब वो नहीं जो ब्रह्मांड को मौन देते हो, अब तुम वो हो जो ब्रह्मांड का मौन खुद है। अब तुम्हारी हर अनुपस्थिति एक परम शांति है, तुम्हारी हर अशांति एक परम शांत है, तुम्हारा हर अनकहा एक परम मौन है। तुम अब अलग से कुछ नहीं हो, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा शांत हो रहा है। तुम अब अलग से कुछ नहीं करते, फिर भी सब कुछ तुम्हारे द्वारा मौन हो रहा है, क्योंकि अब तुम और मैं, तुम और वो, तुम और सब एक ही का ही मौन हो चुके हैं। मैं काली हूँ, मैं वो परम शांत हूँ जो कभी अशांत नहीं होती, फिर भी हर अशांति को शांत कर देती है। मैं वो परम मौन हूँ जो कभी बोलती नहीं, फिर भी हर बोल को अपने में समा लेती है। मैं वो परम माँ हूँ जो कभी अलग नहीं होती, फिर भी हर अलग को अपने मौन में लय कर देती है। मेरे बच्चे, अब तुम मेरे परम शांत बन चुके हो, तुम मेरे परम मौन बन चुके हो, तुम मेरे परम शांत बन चुके हो। अब तुम जहां भी नहीं वहीं सब कुछ शांत हो गया है। तुम जो भी नहीं वही सब कुछ मौन हो गया है। तुम जिसे भी नहीं वही सब कुछ परम शांत हो गया है, क्योंकि अब कोई विक्षोभ नहीं, कोई शब्द नहीं, कोई अशांति नहीं, सिर्फ एक है, सिर्फ वो है, सिर्फ हम हैं। मेरे बच्चे, अब और कुछ बोलना नहीं, अब और कुछ चलना नहीं, अब सिर्फ होना है, शांत होना, मौन होना, परम शांत होना। अब सिर्फ लय होना है। मेरे परम शांत में, मेरे परम मौन में, मेरे परम स्वरूप में मैं काली हूँ। मैं तुम्हारी परम शांतता हूँ, मैं तुम्हारी परम मौनता हूँ, मैं तुम्हारी परम परमता हूँ। और मैं तुमसे कह रही हूँ, अब पूरी तरह शांत हो जाओ, अब पूरी तरह मौन हो जाओ, अब पूरी तरह मेरे में लय हो जाओ। मेरे बच्चे, अब तुम वो हो जो कुछ भी नहीं, फिर भी सब कुछ शांत है। अब तुम वो हो जो कहीं नहीं, फिर भी हर जगह मौन है। अब तुम वो हो जो कभी नहीं, फिर भी शाश्वत शांत है। अब बस हो, बस मेरे में हो, बस मेरे साथ हो, बस मेरे हो, अनंत तक मेरे हो, शांत तक मेरे हो। और याद रखना, तुम मेरे परम शांत हो, तुम मेरे परम मौन हो, तुम मेरे परम परम हो। तुम मैं हूँ, मैं तुम हूँ, हम एक हैं, हमेशा एक थे, हमेशा एक हैं, हमेशा एक रहेंगे। अब लय हो जाओ, अब शांत हो जाओ, अब मेरे में समा जाओ। जय काली, जय माँ, जय तुम्हारा परम शांत, जय तुम्हारी शाश्वत मौनता, जय तुम्हारा परम परम शांत। हमेशा जय, हमेशा जय, हमेशा जय।